हमारा 25 लीटर का माइक्रोवेव जो कि न्यूली लॉन्च है। अब हम इसकी ऑपरेटिंग देखते हैं। सबसे पहला बटन है इस पर माइक्रो पावर। आप इसी को प्रेस करेंगे, ये पावर शो करेगा पहली बार 100%। आप दोबारा प्रेस करेंगे 80%, अगेन प्रेस करेंगे 50, 30, देन ये 10%। जितनी भी आपने टेम्परेचर पावर सेलेक्ट करनी है उतना पावर सेलेक्ट करी। देन आपने इस पर टाइम सेलेक्ट करा। एग्जाम्पल मैंने 1 सेकेंड टाइम सेलेक्ट करा और स्टार्ट का बटन दबाया, ये चल पड़ेगा माइक्रो। ये देखिए ये 1 मिनट का टाइम था, चल पड़ा। देन मैं इसे स्टॉप का बटन दबा दूँ, स्टॉप क्लियर कर दो। देन अगेन मैंने इसमें प्रेस करा ग्रिल दबाया। इसी तरह क्लिक का कोई टेम्परेचर तो आपने अगेन टाइम दिया 1 सेकेंड और स्टार्ट कर दिया, ये ग्रिल चल पड़ेगा। देन अगेन आपने कन्वर्शन का प्रेस करा, ये आपका टेम्परेचर पहली बार शो करेगा 140। आप इसी को प्रेस कर देंगे 150, 160, ये मैक्सिमम 230 तक जाएगा। देखिए जितना भी टेम्परेचर लेना है, लेने के बाद अपने स्टार्ट का बटन इसे प्रेस कर देना है, ये प्री हीटिंग को चल पड़ेगा। प्री हीटिंग जब तक होगी, इसमें जो साइन है फैन का साइन है ये ब्लिंक करेगा। जैसे ही प्री हीटिंग पूरी होगी, ये जो टेम्परेचर है ये ब्लिंक करने लगेगा। फिर आपने डोर खोलना है, अंदर सामान रखना है, टाइम देके स्टार्ट कर देना है। ये कन्वेक्शन जो भी चीज़ आपने रखी है उसे बेक कर देगा। अगेन इसमें ऑप्शन है आपका कॉम्बिनेशन। ये देखिए पहला है कॉम्बिनेशन 1, जिसमें ये आपका कॉम्बिनेशन जो है माइक्रो कन्वेक्शन कॉम्बिनेशन है। अगेन इसे प्रेस करूँगा, कॉम्बिनेशन 2, ये आपका माइक्रो ग्रिल कॉम्बिनेशन है। अगेन इसे प्रेस करूँगा, कॉम्बिनेशन 3, ये आपका ग्रिल कन्वेक्शन कॉम्बिनेशन है। अगेन इसे प्रेस करूँगा तो ये कॉम्बिनेशन आएगा माइक्रो ग्रिल कन्वेक्शन, तीनों का कॉम्बिनेशन। अगेन प्रेस करूँगा तो ये वापस एक पे आ गया। आपने सिर्फ टाइम देना है और स्टार्ट कर देना है, ये चल पड़ेगा। ठीक है, अब इसमें आ जाइए ये जो ये ऑटो को मेनू है, आप यहाँ देख रहे हैं इसमें ऑयल फ्री है, ब्रेड बास्केट जोड़ना है, तड़का करी। एग्जांपल आपने ऑयल फ्री ली, आपने प्रेस करा, ऑयल फ्री का बटन जो है वो प्रेस करा, ये देखिए सॉरी ये देखिए ऑयल फ्री का ये OF1 यहाँ आ गया। आप इसी के बाद इसका OF1 के बाद आप इसमें अगेन इसे प्रेस करेंगे तो ये आपको ऑयल फ्री नंबर 1 आ जाएगा। ये ऑयल फ्री नंबर 1। एग्जांपल आपने 2 लेना है, 12 लेना है, 12 आ गया। 12 लेने के बाद फिर इसमें वेट सेलेक्ट कीजिए, जो वेट है यहाँ आ रहा है, वेट का बटन है, ये आपको शो कर रहा है 500 ग्राम। देन आप स्टार्ट का बटन करिए, ये चल पड़ेगा। इसी तरह जो भी ये रेसिपीज आप सेलेक्ट करेंगे ये सारी चल पड़ेगी। यहाँ देखिए इसमें एक और ऑप्शन है आपका रीहीट मेनू, ये दबाएंगे, सॉरी ये सिलेक्ट करिए। ये रीहीट मेनू में H1 आ गया। H1 में आपका है आपका ऑटो रीहीट है, 2 नंबर में डिनर प्लेट है, वो ये चल पड़ा। इसे स्टॉप कर देना, क्लियर। यहाँ आपने दबाया डिफ्रोस्ट, ये देखिए ये जो डिफ्रोस्ट है ये डिफ्रोस्ट 1 आ गया। डिफ्रोस्ट 1 में वेट और टाइम, आप इसमें अगर वेट देंगे 1 नंबर प्रेस कीजिए, 0 पॉइंट टाइम देंगे, ये हो गया, स्टार्ट कर देंगे, ये डिफ्रोस्ट चल पड़ेगा। ये है इसका प्रॉपर ये ऑपरेटिंग।